हे गाइस, गुड आफ्टरनून अगेन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप गाइस आप सब बहुत अच्छे होंगे। एंड अभी मैं सो गई थी और मैं सो के उठी हूँ। दोपहर का टाइम हो रहा था। तो मैं आई थी अभी ऊपर आरुष को सुलाने के लिए और मैं इसको सुलाते सुलाते मैं अभी सो गई। मुझे नहीं पता चला कितना टाइम हुआ है। और अभी मैंने फ़ोन उठाया है जस्ट, तो मैंने सोचा अब मैं ब्लॉग को करती हूँ स्टार्ट, क्योंकि आज मैंने कोई ब्लॉग नहीं बनाया है। तो 1-1.5 दिन हो गया है। तो ये देखिए यहाँ पे खेल रहे हैं आपस में। ये सो गए थे, ये भी सो के उठे हैं जब, तो मेरी आँख खुली है। और वो भी दिशा ने उठाया। बुआ सो गई, आप उठिए, काम नहीं करना आपको। तो मैं अभी उठी हूँ और अब मैं करूँगी फेस वॉश एंड पीऊँगी जाके एक अच्छी सी चाय बना के पहले, और उसके बाद करूँगी कोई काम। मुझे स्टडी चैनल के लिए वीडियोस बनाने थे एक्चुअली, तो मैंने वो बनाने के लिए आई थी। और इतना ठंडा लगा। ओ भैया शाउट नहीं करो यार। तो इतना ठंडा हो गया था, एसी चल रहा था, मस्त सो गई आके। तो हो जाता है कभी कभी, काम नहीं करते, काम करने की बजाय सो जाते हैं। बहुत लोगों के साथ ऐसा होता होगा, सोचते कुछ और आते हैं, सो जाते हैं आराम से। मेरे साथ तो हो जाता है अक्सर। थकान लगती ना, सोचती ना छोड़ो सारे काम, सो जाओ, क्योंकि हेल्थ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप जब नींद नहीं पूरी होगी तो सर में दर्द एंड बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो गाइस चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में, अदरवाइज अभी सारी बातें हो जाएंगी। इधर तो देख लो यार, दीदी इतनी मेहनत से गोदी ली है, चिपके वहाँ देखो, गिरा भी देगी दीदी अभी। से सोना है। तो हम लोग फिर से लेट गए सोने के लिए, ठीक है। अभी सो के उठे, फिर से आपको फिर सोना है। कितना सो गए यार? आपको सोना है? नहीं, मुझे नहीं सोना है। ये तो सोती नहीं है, तो ऐसे घूमती रहती है। तो नहीं सोना है? हम सोते। सोना है आपको? हाँ सोना है। और सोएंगे? चलो गाइस, फिर से हम लोग सो लेते हैं। आज सोने वाला डे मना लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ आज सोएंगे। स्लीपिंग डे पता नहीं कब आएगा, बट हम लोग आज मना ले रहे हैं। दिखाओ, इधर दिखाओ, क्या कर रही हो? दूध पी रही हो? मुंह देखो जरा, दिखाना अपना मुंह, दिखाना। देखो कितना साफ है। ऐसे पी लेती हो? देखो अब फिर से दिखाना, फिर से दिखाना, दिखाना। ये देखो कितना साफ मुंह है आपका, दिखा है ना? जरा देखना कितने फ्लोर का ट्रक बनाया है आपने। कितने फ्लोर हैं आपके ट्रक में? ओ रोबोट आ गया, गिलास गिरी। क्या हो गया? जब भी कोई बर्तन गिरता है तो ये डर जाते हैं। देखना जरा बैठे कैसे। इनको साउंड से बहुत डर लगता है। ये साउंड देखो, ग्लास गिरने से भी कितना डर गए थे ये, हद है, मतलब बहुत डरता है ये साउंड से। निकल के आए तो हमारे रॉकी ने हमारी आवाज़ सुन ली है। देखो यहाँ बैठे हमारे। क्या कर रहे हो आप? बोलो। जिनकी देखो टेल जरा, ये बुला रहे हैं अपने पास। ये कौन सी कंघी, इससे हो जाएगी? भाई साहब, एक से एक कलाकार लोग हैं जिससे खुजली करते हैं, वो वाली कंघी से ये में कॉम करेंगी मैडम। मैंने कहा चोटी बना दूँ तो ये वाली कंघी लेके आएंगे, इससे करोगे।
अब यही इनके पास कंघी बची है कि अरे नैना आपके पास बड़ी कंघी नहीं बची? एक ही नहीं बची है? कोई कंघी नहीं बची है। कोई कंघी नहीं है इनके घर में, बस एक यही कंघी है। अब इसी से गुजारा हो रहा है इनके घर का। बताओ गाइस, ठीक है? बोलो सपोर्ट करो जिससे हम कंघी खरीद सके। बोलो सपोर्ट करो जिससे हम कहते मेरी बुआ को सपोर्ट कीजिए जिससे बुआ हमें कंघी दिला सके। सपोर्ट करो मेरी बुआ से कंघी कंघी दिला। ए भगवान, चलो हम बाल तो पकड़ में आ नहीं रहे हैं। है ना? फिर से दिखाना, आँख बंद करना। ये देखो अच्छा मेकअप कैसे कर लेती हो तुम यार, हमें तो अभी तक लगाना ना आता है। गुड इवनिंग, और अभी शाम का टाइम है एंड आज आप लोगों से करनी है बहुत ज़रूरी बात। क्या बात करेंगे आप? काम करेंगे। आप क्या ज़रूरी बात करेंगे? ये इन्होंने ले लिया शार और ये शार लेके आ गए और इन्होंने कॉम नहीं किया हुआ। आपने कॉम क्यों नहीं किया? काम करना है ना कॉम, जाइए नीचे कॉम कीजिए जाके, क्योंकि ये कॉम करने से बहुत भागते हैं। नहा लेते हैं, नहाने में कोई वो नहीं है, बट कॉम करने से कभी भी पकड़ में नहीं आता कि जल्दी इनको कॉम करा दी जाए। ठीक है, तो गाइस आज की वीडियो में बात करना चाहती हूँ अपने उन प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स के लिए जो जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया है, मुझे हर वीडियो को आते हैं, देखते हैं, मुझे वॉच करते हैं एंड मेरे को कमेंट करते हैं। उनको मैं दिल से शुक्रिया बोलना चाहती हूँ, दिल से थैंक यू बोलना चाहती हूँ। एंड मेरे साथ मतलब मैं स्पेशली मैं उनको आज बहुत थैंक यू बोलना चाहती हूँ, जितने भी मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं जो मेरा सपोर्ट कर रहे हैं। मतलब एक टाइम पता है मैंने जब वीडियो बनाना स्टार्ट किया था तो मुझे ऐसा लगता ही नहीं था कि मैं इतने भी सब्सक्राइबर्स मेरे होंगे कभी, क्योंकि जिस कंडीशन मतलब जो कंडीशन थी पहले सब्सक्राइबर्स बिल्कुल ज़ीरो थे, एक तो कभी बढ़ गया ऐसे रहता था। एंड अभी तो तब भी ठीक है, थोड़ा सा ग्रो हो रहा है, एक दो बढ़ते हैं, जो भी बढ़ते हैं XYZ एक दो लोग तो देखते हैं, वो मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। और जो भी मुझे देख रहे हैं उनको बहुत बहुत थैंक यू। एंड आप मेरे साथ बने रहिए और मुझे ऐसे सपोर्ट करते रहिए। और अगर आप लोगों का प्यार एंड सपोर्ट बना रहा तो गाइस 100% मुझे अपने पे ट्रस्ट है एंड आप सब पे भी है कि मैं उस मुकाम को ज़रूर हासिल करूँगी जो मैं करना चाहती हूँ। हाँ जी बेटा, AC चला दें। ओके, मैं थोड़ा सा 2 मिनट बात करूँ, उसके बाद आपके लिए AC चलाती हूँ। तो इनको लग रही है गर्मी, एक्चुअली मैंने फ़ैन ऑफ भी कर रखा है ना, आप लोगों से करनी थी बात इसलिए क्योंकि फ़ैन में आवाज़ नहीं आती है और मैं AC ऑन करना भूल गई हूँ यहाँ पे, तो इसलिए उसको गर्मी लग रही है, देन वो बोल रहा है। तो गाइस चलिए, और ओके बेटा, ओके आम ओके। तो गाइस आज के वीडियो का करूँगी मैं यहीं पे एंड। और प्लीज़ गाइस अगर मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना गाइस, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए गाइस, मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, एक नई वीडियो के साथ में कुछ नया लेके। तब तक के लिए बाय बाय गाइस, टेक केयर।
स्टे हेल्दी, स्टे सेफ। और Bye. नेक्स्ट वर्ड, हाँ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय गाइस। फ्लैंक किसी तो दे दो। ये थैंक यू। चलिए गाइस, बाय।